अस्सलाम वालेकुम माय ऑल व्यूअर्स। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। और ये है सुबह का टाइम, 7:30 बज रहे हैं। मेरी तबीयत इतनी ख़राब है कि मैं बता नहीं सकती। मेरा गला भी ख़राब है, मुझे नज़ला भी हुआ है, मुझे खांसी भी अचानक से हो गई है। इंजेक्शन भी लगाई है और टैबलेट भी मैं यूज़ कर रही हूँ, लेकिन मैं ठीक नहीं हो रही। मुझे नहीं पता कि ये वायरल इन्फेक्शन है या क्या है, कुछ समझ नहीं आ रहा। और काफ़ी परेशान हो गई हूँ, तंग भी आ गई हूँ कि क्या कर सकते। मैं आप लोगों को वो टैबलेट दिखाती हूँ, लेकिन मैं तो उससे ठीक नहीं हुई। 1 दिन हुआ है कि मैंने वो टैबलेट यूज़ किया है। जी, वो टैबलेट ये है, 14 डेज़ की टैबलेट है। इसे मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। लेकिन मैंने जैसे इंजेक्शन लगाया ना कल दिन को 12 बजे, तो बस शाम जैसे रात जैसे हो गई, तो मुझे नज़ला भी स्टार्ट हो गया और खांसी भी हो गई, बल्कि मैं नहीं ठीक हो रही हूँ। तो माय ऑल व्यूअर्स, मेरे लिए दुआ कीजिए। मैं आपको अभी सुबह का टाइम दिखाती हूँ कि किस टाइप का लग रहा है सुबह। ये देखें, सुबह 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 ये इस तरह लग रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। सुबह का आगाज़ बहुत अच्छा है। ये देखिए, चिड़ियों की जो आवाज़ें वो बहुत ही मुझे पसंद होती है सुबह के टाइम। और ये मुर्गे की आवाज़, तो आई होप आपको पता चल गया होगा कि ये सुबह ही सवेरे है। आप लोगों को भी सुबह की चिड़ियों की आवाज़ें और उसको क्या कहते हैं, मुर्गे की आवाज़ अच्छी लगती होगी, स्पेशली सर्दियों में। गर्मियों में तो काफ़ी बुरा हाल हो जाता है, रूम से बाहर ही नहीं जाना पड़ता है। अब ये जो दरख्त है ना, ये जो प्लांट्स है, और ये अभी ठीक करवाएंगे माली जब आ जाए। काफ़ी इसकी हालत बिगड़ चुकी है, आप लोगों को मैं दिखाती हूँ। देखिए, ये भी काफ़ी ख़राब हो चुके हैं, इनको भी केयर करना है। ये भी काफ़ी ख़राब हो चुके हैं, देखिए थोड़े से उजड़ चुके। ये कटिंग भी मांग रहा है, और ये प्लांट जो है ये तो काफ़ी ही उलझे हुए हो चुके, एक दूसरे में उलझ चुके हैं। देखिए ये, इसे हम सारा ठीक कराएंगे, फिर ये ग्रोथ करेगा। ये देखिए, उलझ चुके हैं ना ये लोग एक दूसरे में। जैसे ये उलझ चुके हैं, तो ये थोड़े से देखिए ख़राब हो चुके हैं। तो बस इनको थोड़ी सी सही करना है, तो फिर ये खुद ब खुद ठीक हो जाते हैं। प्लांट्स को तो जितना भी ठीक करो ना, तो काफ़ी लंबे हो जाते। हाँ एवरीवन, बस ये बात है कि मेरी आज काफ़ी तबीयत ख़राब है, इतनी तबीयत ख़राब है मेरी कि मैं बता नहीं सकती। अचानक से मुझे फ्लू हुआ और मुझे खांसी हुई, और आवाज़ बैठ गया मेरा। और देखिए, मैंने ये मास्क इसलिए पहना हुआ है कि किसी और को ना लग जाए, और इससे मुझे थोड़ी गर्माइश मिल रही है, तो मैं ज़रा अच्छा फील कर रही हूँ। मैंने इंजेक्शन भी कल लगाया, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, बल्कि मेरा गला मज़ीद ख़राब हो गया है। मुझे नहीं पता कि क्या हुआ है। अभी बाद में फिर डॉक्टर के पास जाऊँगी और फिर पता चलेगा। और दूसरी बात ये कि मैं डेली व्लॉग बनाना चाहती हूँ, लेकिन बीच में बीमार पड़ गई। जब भी मैं सोचती हूँ ना कि मैं डेली व्लॉग बनाऊँगी, कुछ ना कुछ हो जाता है, मैं बीमार पड़ जाती हूँ या कुछ मसला आ जाता है। मुझे समझ नहीं आ रहा कि क्यों हो रहा है मेरे साथ ऐसा। काफ़ी खफा-सी हो गई हूँ मैं, काफ़ी खफा-सी। तो चलिए, मैंने आपसे ये शेयर करना था, और एक नुस्ख़ा बता रही हूँ इस बीमारी की हालत में। अगर आप लोगों का गला इस तरह ख़राब हो जाए, नज़ला हो जाए और खांसी तेज़ हो, सीने में दर्द हो, तो आप लोगों को मैंने मैंने ये
एक होता है अदरक वाली चाय, एक होती है अदरक का टुकड़ा लें, उसमें नमक में मिला दें और मुंह में चबा के खा लें, तो उससे भी मुझे काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है। लेकिन डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी होता है जब इस तरह की कंडीशन हो जाए। तो अब देखते क्या पता ड्रिप वगैरह मुझे लगे, मुझे दुआओं में याद कीजिएगा। और अभी के लिए मैं इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।